तो हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय वीडियो। तो फ्रेंड आज मैं फिर से खेलने जा रहा हूँ लिविक गेम प्ले। तो फ्रेंड्स पिछली वीडियो में आपने आप बहुत सपोर्ट दिखाया है, मुझे बहुत सपोर्ट किया, मुझे माशाल्लाह से 2 आवर्स का वो टाइम कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स और आपको एक बात बताता चलूँ कि मेरा स्कूल टीचर एक कैसर व्लॉग्स उनके चैनल का नाम है। तो प्लीज़ उनको भी सब्सक्राइब करें, और एक मेरा दोस्त है साथ नाम है मलिक साथ टेक, प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब करें। थैंक यू फ्रेंड्स, और प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखें। मेरे चैनल को भी आप भी, जब आप कोई न्यू व्यूअर है तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें कि और दोस्त भी सब्सक्राइब कर रहे हैं। और जब 1K कंप्लीट हो जाए तो इंशाल्लाह से मोनेटाइजेशन हो जाएगी और 4000 हावर्स वो हो जाए, वॉच टाइम 4000 हावर्स। थैंक्स टू ऑल फ्रेंड्स, वीडियो को आखिर तक देखें। मैं फ्लो करता हूँ यार। Okay. डिंका चिका डिंका चिका डिंका चिका। Okay. बहुत फनी मोड है फ्रेंड्स। किधर गया यार पावर प्लांट या मिस्टीक शायद? हेलो मेयर शायद किधर? अच्छा पावर प्लांट, सही है सही है, पावर प्लांट जाते हैं। यार मैं कहते नंबर यार कहते नंबर यार में क्या करते हो यार? बोर्ड बोर्ड बनते और बोर्ड की जगह पे जाते हैं। मैं नंबर यार में हाँ तू क्या यार करेगा बहुत यार? छोड़ यार, प्रो बंद है, मुझे पता है नंबर यार तू क्या करता है। तू रैंक तो कुछ नहीं कर, हम तो रियल गेम प्ले खेल रहे हैं यार। हमारे फ्रेंड्स फिर खफा होते कि यार तुम रैंक कुछ करते हो यार। मेरे हाँ ना, तो सारे व्यूअर खफा हो जाएंगे यार कि रैंक कुछ ना करो यार, रश खेला करो तब मजा आता है। Marked a location. लेवल भी दिखाओ कि कैसे खेलते हो। कोड भी दिखाना है यार। अच्छा कंटेंट बनाओ, सब्सक्राइबर हासिल करो, समझ गए? यार वो यहाँ पर दो यार, शायद मैं यार इधर दो पड़ा यार, दो उठा लिए तूने गाली। Marked a location. मैं जरा इधर दूसरे ये ले ले पैर इधर। जवाब जवाब में खड़ा हुआ हूँ मैं।
तुम्हारे पीछे खफा है शायद क्या हुआ है जी जी लेडी स्पाइडरमैन चलो आगे चले यार आगे चलते इस तरह तो बंदे नहीं मिलते मेरे गाड़ी पे ले आओ गाड़ी छोड़ो Okay. स्पाइडरमैन निकाल के शूटर बंदे जब भी मतलब गेम में मजा ही नहीं आता और मार सकते हैं आज हम टीम जाते हैं Okay. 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 Watch out. गलती से वो दूसरा बटन लग गया क्या कसम से यार जब का बटन लग गया तो सीधा चला मार छोड़ो छोड़ो इधर हो जाओ ओए 1v3 ओपी क्लच 1v3 ओपी क्लच कसम से यार ये पेनल्टी मुझे वैसे पसंद है बहुत गंदा है ये पेनल्टी तीसरा बता दिया इसको फिनिश करके है रिकॉर्ड Awesome. Awesome. यार गेम मेरा यार पता नहीं लैग हो रहा है मेरा गेम कितना लैग हो रहा है और बंदे ना यार इसलिए बंदे थे मेरे को हाँ अभी बहुत ज्यादा लैग हो रहा है बहुत लगे मेरे के पास जाते हैं उसके साथ घूमने उसके पास बंदे मेरे बंदे Marked a location. Marked a location. कहते हाँ वो वही पे रह गए इसको बाहर ये करना क्यों है एक बार यार चलो बात ठंडे की होती है ये लोग
location. अरे यार गुड ब्रो Thank you. गर्ल कैसे भागेगा ये ओए रिकाई के पास बंदे होंगे अच्छा Awesome. Thanks. Shukriya. पसंद करते हैं सही जोन में चलो जोन में चलो टाइम नहीं यार है मेरे टाइम नहीं मिलता जोन में 8x चलो। है क्या कह रहा हूँ यार मैंने वो लेना था शॉप में से ये 8x कार लैंड जाएंगे बैग में पकड़ लेंगे मैं कह रहा था यार तुम कह रहे हो सच मत ले लो मैं नहीं कह रहा यार यहाँ पर आए तो वापस आ गए यहाँ पर बस एक चक्कर में किधर है मार Watch out. वो मैं तो जाता हूँ जल्दी है उसको मैंने भी ये इसलिए ये पत्थर के पीछे बैठा हुआ है तो इसको दूर से पत्थर है यार जैद मेरे पास वो होगा ये 2 सिक्के होंगे इसके कुछ ने 8x लेने नहीं है टेक्सचर नंबर 2 आप मुझे दे दो एक 2 उसके अच्छा कोइन की Coin बात देते कर हैं। रहे हो अच्छा तो कोइन तो ज्यादा है जरा मैं ले लेता हूँ यार पास कुछ भी नहीं है वो करो मैं देखता हूँ वो क्या मान मुझे बहुत ज्यादा इसलिए मैंने वो लेना था 8x दूर से मारना चाहिए चलो आओ चले वो खेला है मेरे को चलते गिरा तू ऐसे भी ये नहीं उठाते नॉक कर दिया ठीक है मैं ओ नहीं ओ यार उसने किल जोन में चोरी जाओ कर जोन दी में जाओ छोड़ो छोड़ो जोन में जाओ यार जोन में जल्दी जाना जरूरी है यार कैसे ये बंदा Watch है out. ये फिर दूसरी दफा गया दूसरी दफा मरे और मैं नहीं मारे दो ये Watch out. तुम लोग बता मारा दो और अभी आखिरी बंदा है
नो ग्रास नो ग्रास हैक। We're the best. Victory belongs to us. यार आ जाओ मैं जरा आता फ्रेंड्स। हूँ, मैं आता हूँ जरा। हमारी वीडियो यहाँ तक की थी तो We फ्रेंड्स are फिर number मिलेंगे। one. तो फ्रेंड्स हमारी वीडियो यहाँ तक की थी तो फिर फ्रेंड्स मिलेंगे न्यू वीडियो के साथ। तो इस वक्त के लिए बाय बाय, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। और वीडियो को वालेकुम सलाम फ्रेंड्स, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक्स टू ऑल फ्रेंड्स।